सोने नाल नहीं पित्तल रल दे, सुर में लाल नहीं कोले। तालाब हमेशा कुएं से सैकड़ों गुना बड़ा होता है, फिर भी लोग कुएं का पानी ही पीते हैं क्योंकि कुएं में गहराई और पाकीज़गी होती है। कावदी की कदर मोहम्मद, जिथे बुलबुल बोले। इंसान का अजीम होना अच्छी बात है, लेकिन इसकी शख्सियत में गहराई और ख्यालात में पाकीज़गी भी होनी चाहिए, तब ही वह सही मानों में अजीम इंसान बनता है।